अरे अरे अरे, ये क्या? प्यार में है आदित्य रॉय कपूर और अनन्या पांडे, बाहों में बाहें डाले तस्वीरें हुई वायरल। जी हाँ, सही सुना आपने। आदित्य रॉय कपूर और अनन्या पांडे की कुछ तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया पे काफी वायरल हो रही हैं, जिसमें दोनों स्पेन में वेकेशन मनाते दिखाई दिए। औरतों और कपल एक दूसरे की बाहों में खोया हुआ नजर आया। दरअसल दोनों के अफेयर की खबर तब से सामने आने लगी जब एक साथ दिवाली पार्टी में स्पॉट हुए थे। हालांकि किसी ने अभी तक अपने रिश्ते को लेकर कोई बात नहीं की, लेकिन दोनों की वायरल हो रही तस्वीरें इस बात की गवाही दे रही हैं कि दोनों के बीच बेइंतहा मोहब्बत है। वो कहते हैं ना, इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपता। आपकी क्या राय है इस बारे में? कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी दिलचस्प और चटपटी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए जनतन डिजिटल।